हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मार्बल कटर को कैसे हम रिपेयर कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, लिफन कंपनी का मेरे पास मार्बल कटर है जो 5 इंच का है और ये आगे वाला पोजीशन जो जहाँ पे ब्लेड लगता है ये घूम नहीं रहा है। तो इसके अंदर में कहीं पर भी कुछ भी हो सकता है। जैसे कि आप ये पूरा जाम हो चुका है, आर्मेचर जल सकता है, कॉइल जल सकता है या फिर बेरिंग टूट सकता है। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे कार्बन निकाल लेते हैं और कार्बन निकालने के बाद हम उसका बॉडी में जो 3 स्क्रू लगता है उसको निकाल लेंगे, फिर हम देखेंगे उसके अंदर क्या दिक्कत है। तो दोस्तों चैनल में नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस टाइप का आपको वीडियो मिल जाएगा मेरे चैनल में। इस टाइप का पावर टूल रिलेटेड वीडियो मैं बनाता हूँ, सभी मशीन को रिपेयर करता हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल में नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए और कोई भी स्पेयर पार्ट्स की ज़रूरत है आपको नीचे मेरा वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, जाके परचेज कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए ये जो स्क्रू है मार्बल, ये मशीन में मार्बल कटिंग किया जाता है। 5 इंच का ये मशीन है तो मार्बल कटिंग किया जाता है, तो इसलिए ये स्क्रू थोड़ा ख़राब होता है। तो अब इसको ऐसे आप पिट के अच्छा वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करके, हैवी वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ करके इसको निकाल सकते हो। तो ये आसानी से निकल जाएगा। और जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो लास्ट ये स्क्रू है और ये थोड़ा हमको स्क्रैच करना पड़ेगा। थोड़ा पीट लेते हैं, इसके अंदर डस्ट घुस जाता है तो इसके बाद से ये स्क्रू ड्राइवर में पकड़ में नहीं आता है। नहीं, ये भी स्लिप हो रहा है। दोबारा हम क्या करेंगे, उसके अंदर जो डस्ट वगैरह घुसा है तो उसको हमको निकालना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो। और यहाँ पे ये निकल चुका है, थोड़ा और निकाल लेंगे। ओके, अभी दोस्तों हम इसको थोड़ा पीट लेंगे तो ये निकल जाएगा। ओके, और यहाँ पे देखिए ये निकल गया। तो दोस्तों आप इसको पहले आपको कार्बन खोलना है, फिर आपको 3 बॉडी में स्क्रू खोलना है। कार्बन नहीं निकाल के आप आर्मेचर खोल लोगी तो कार्बन टूट जाएगा, तो ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे इसको खोल लेता हूँ और यहाँ पे देखिए ये जो बॉल पूरा निकल चुका है, मतलब सामने वाला जो 629 का बेरिंग लगता है, 629 का जो बेरिंग लगता है सामने वाला जो पोजीशन में पिनियन के नीचे, वो यहाँ पे ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको इसको चेंज करके दिखाऊंगा कैसे चेंज किया जाता है। और नीचे 608 का बेरिंग लगता है, ये यहाँ पे देखिए ऊपर वाला बेरिंग ख़राब है और इसके अंदर कौन फंसा है। इसको अगर आप ऊपर से पीटोगी तो ये निकल जाता है, कभी कभी ये निकल जाता है। अगर ढीले में घुसा होगा तो ये निकल जाएगा। अगर पूरा टाइट है तो आपको क्या करना है, फिर आपको ये पोजीशन में आपको सामने वाला पोजीशन खोलना पड़ेगा। जैसे कि गियर जो हाउसिंग रहता है उसी पोजीशन को खोल के आपको इसका कोन को निकालना है। जैसे कि बेरिंग का इनर और आउटर कोन रहता है और ये इनर कोन आर्मेचर में फंसा हुआ है और आउटर जो कोन रहता है वो उसका गियर हाउसिंग में फंसा हुआ है। तो इसको खोलने का आसान सा तरीका है, आप इसको निकाल लीजिए, ऐसे स्क्रू निकाल लीजिए, फिर उसको पीट के आपको निकालना है। और भी ज़्यादा टाइट है तो कमेंट करके बताइए, उसके ऊपर मैं पूरा डिटेल्स में वीडियो बना दूंगा कैसे आप उसको निकाल सकते हो पूरा आसानी से। कोई इशू नहीं होगा, इसको पूरा आसानी से निकाल सकते हो। और यहाँ पे देखिए मैं 2 स्क्रू निकाल रहा हूँ और यहाँ पे पीट सकते हो। ऊपर से पीटोगी तो आराम से पीटिए, ये फिर धीरे धीरे ऊपर चला जाएगा। ये जो गियर हाउसिंग है ये जाम हो जाता है तो आप ऐसे पीट के आपको निकाल सकते हो। और यहाँ पे देखिए, और यहाँ पे ये देखिए ये निकल गया। तो गियर आप थोड़ा चेक कर लीजिए, क्योंकि अगर बेरिंग टूटा है तो बहुत लोगों ने इसको कंटिन्यू चला लेते हैं तो गियर भी टूट सकता है। गियर इसमें कोई इशू नहीं है। अभी हम इसको पीट के उसका जो आउटर कोन रहता है बेरिंग का, 629 बेरिंग का आउटर कोन, उसको हमको यहाँ पे निकालना है। ऐसे आप आराम से, ज़्यादा पीटोगी तो ये टूट भी सकता है, ज़रूर ध्यान दीजिए। फिर आप मुझे बोलोगी तो आपने बोला पीटने के लिए, फिर ये टूट गया। तो ये आसानी से आराम से आप पीटिए, जैसे कि जितना वो प्रेशर झेल पाए उसी हिसाब से आपको पीटना है। ज़्यादा पीटोगी तो ज़रूर टूटेगा। और यहाँ पे देखिए इसका जो सार्क क्लिप है यहाँ पे फंसा है, तो सार्क क्लिप को आपको निकालना है और ये इनर आउटर प्लस में निकल जाएगा। ओके, यहाँ पे देखिए थोड़ा क्लोजली में आपको हल्ला के उसको, ये निकल गया। ओके, और यहाँ पे देखिए आपको नहीं दिख रहा है। ओके, ये देखिए ये पूरा छोटा सा चीज़ है तो इसको आपको ध्यान से रखना है, ये ज़्यादा नहीं मिलता है मार्केट में। और यहाँ पे उसका जो इनर कोन, जैसे कि आउटर कोन यहाँ पे गियर हाउसिंग से निकल गया और इनर कोन जो रहता है वो आर्मेचर में फंसा है। तो आर्मेचर को आपको ऐसे भाइस में पकड़ना है। भाइस को अगर चाहिए आपको, नीचे मेरा लिंक मिल जाएगा मेरे वेबसाइट का, वहाँ पे जाके आप परचेज कर सकते हो। आपको पेमेंट करना है, फिर आपके एरिया में जहाँ पे भी हो 50 रुपया लगता है पार्सल होने में। तो ये शिपिंग का आपको 52 रुपीज़ पड़ेगा, तो पार्सल हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको पेमेंट करना पड़ेगा पहले।
और यहाँ पे देखिए मैं उसको ऐसे पीट के, ये देखिए पूरा निकल गया। आपको थोड़ा बारिश में पकड़ना है, फिर आप उसका पुलर भी यूज़ कर सकते हो, कोई यूज़ नहीं है, लेकिन ये जल्दी हो जाता है। और ये निकल गया। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये आर्मेचर है और इसका एयर डिफ्लेक्टर और ये हाउसिंग, मोटर हाउसिंग के अंदर कॉइल घुसा है, तो कॉइल को जरूर ध्यान दीजिए। नीचे वाला बेरिंग बिल्कुल सही है। ओके, ये बेरिंग सही है। तो ऊपर वाला बेरिंग जो 629 का लगता है, तो इस चीज़ को ही हमको चेंज करना है। अगर आपका नीचे वाला 608 का बेरिंग ख़राब है तो ज़रूर चेंज कर लीजिए। ये देखिए ये नया बेरिंग है 629 का, तो मैं इसको लगा लेता हूँ। और यहाँ पे देखिए 629 लिखा है, 629, और यहाँ पे उसको पीट लेता हूँ। पूरा आसान सा तरीका है ये। अगर आपको ये चाहिए, ये जो पिनियन चाहिए, तो ज़रूर नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर परचेस कर सकते हो। कोई भी चीज़ की ज़रूरत है आप नीचे मेरा वेबसाइट चेक कर सकते हो। सभी स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल है और हर इंडिया के कहीं पर भी हो डिलीवरी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए, और ये पिनियन को मैं पूरा अंदर तक बिठा लेता हूँ। ये फिक्स हो जाएगा पूरा नीचे जाके। फिर उसके ऊपर हमको या सर्क क्लिप लगाना है या फिर लॉक लगाना है। ओके, तो इसको पूरा कंपलसरी आपको इसको देना पड़ेगा, फिर नहीं दोगी तो उसका पिनियन ऊपर निकल जाएगा, फिर दिक्कत होगा। ओके, यहाँ पे ये लगभग ये पूरा रेडी हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, उसमें लगाएंगे एयर डिफ्लेक्टर। यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करना है, गियर हाउसिंग में आर्मेचर को फिटिंग करना है। ये पूरा प्रोसेसिंग रहता है, तरीका रहता है फिटिंग करने का। और यहाँ पे देखिए गियर हाउसिंग को थोड़ा क्लीन कर लीजिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो। अगर आप गियर हाउसिंग में गियर को निकाल लो, तो सबसे पहले आप गियर जो पोजीशन रहता है, गियर पोजीशन रहता है, वो आप फिटिंग कर लीजिए। नहीं तो आप पहला आप क्या करोगी, आर्मेचर गियर हाउसिंग में फिटिंग करके कंटिन्यू चला लीजिए। यहाँ पे देखो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होगा। आप विदाउट लोड में चला लगी, मतलब गियर का बाद में लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं लगा लूँगा क्योंकि इसमें बेरिंग ही टूटा था और कोई दिक्कत नहीं है, ये आसानी से चल जाएगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें ये गियर फिटिंग करेंगे। ओके, यहाँ पे देखिए जो भी चीज़ आप थोड़ा क्लीन भी कर सकते हो, पेडल वगैरह यूज़ करके आप क्लीन कर सकते हो। और यहाँ पे मैं ग्रीस दूंगा, ये आइडल का ग्रीस है। यहाँ पे देखिए ये पूरा जेली ग्रीस है, ये मशीन के लिए है, ये स्पेशल पावर टूल्स मशीन के लिए है। अगर आपको चाहिए नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जाके परचेज कर सकते हो। यहाँ पे अभी ये बड़ा वाला पाउ जो 1/2 kg का आता है, तो ये अवेलेबल है। और छोटा वाला पाउच भी 100 ग्राम का भी आ चुका है। आप मेरे चेक कर सकते हो, वेबसाइट चेक कर सकते हो, छोटा वाला पाउच भी लेके यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए इसका जो गियर को मैं यहाँ पे बिठा लेता हूँ। ज़रूर ग्रीस दीजिए, ग्रीस नहीं दोगे तो दिक्कत करेगा। तो यहाँ पे ये ग्रीस मैं लगा चुका हूँ। ओके, ये लगभग ये टाइट हो चुका है। ओके, यहाँ पे मैं गियर लगा के फिर आर्मेचर फिटिंग करूँगा। यहाँ पे घूम रहा है तो सही बात है, कोई इशू नहीं है। तो फिर इसके अंदर भी हम ग्रीस देंगे। आप इसमें ज़्यादा ग्रीस नहीं भर सकते हो, ज़्यादा ग्रीस करोगी तो दिक्कत होगा, बेरिंग टूट सकता है, प्रेशर होकर। ग्रीस का प्रेशर बहुत हैवी हो रहता है, तो ये ज़रूर ध्यान दीजिए। ज़्यादा ग्रीस मत दीजिए, जितना ग्रीस देना चाहिए उतना ज़रूर दीजिए। आप जानकारी होना चाहिए ग्रीस कितना देना चाहिए। ओके, इसके अंदर आपको चेक करना है कॉइल का जो कनेक्टर रहता है वो बाहर निकला है या नहीं है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो मेरा बाहर निकला है, तो इसको हमको अंदर घुसाना है, नहीं तो फिर इसे आर्मेचर में टच करेगा। जो कॉइल का लीड निकलता है तो आर्मेचर में टच नहीं करना चाहिए। और यहाँ पे देखिए ये रेडी हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, इसको लगाएंगे आर्मेचर में, मटर हाउसिंग को या फिर कॉइल को। मटर हाउसिंग को यहाँ पे आर्मेचर में लगा दिया, फिर उसको थोड़ा पीट लेंगे ताकि फिक्स हो जाए। और 3 स्क्रू यहाँ पे टाइट करना है। और ये दोस्तों 3 स्क्रू टाइट करने के बाद ये रेडी हो जाएगा। फिर हम लगाएंगे कार्बन, फिर चेक कर लेंगे और साउंड कैसे आ रहा है हम चेक करेंगे। स्पीडली मैं काम कर चुका हूँ, यहाँ पे टाइट कर चुका हूँ और यहाँ पे ये रेडी हो चुका है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कीजिए। इस टाइप का वीडियो, पावर टूल रिलेटेड वीडियो आपको मेरे चैनल में मिलता है। बहुत सारा वीडियो आपको मिल चुका है और आगे भी मिलने वाला है, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे कार्बन लगा रहा हूँ, थोड़ा फिटिंग करने के बाद थोड़ा पीट लीजिए पीछे से, ताकि ये पूरा सही से फिक्स हो जाए। कभी कभी ये दिक्कत होता है कि हम फिटिंग करने में कभी कभी जाम हो जाता है, तो आप पीट सकते हो। पीछे से पीटोगे तो ये फिक्स हो जाएगा। आगे से मत पीटिए, पीछे से आपको पीटना है। और यहाँ पे कार्बन लगा चुका हूँ। तो अभी हम क्या करेंगे, मशीन को टेस्ट कर लेंगे, चेक कर लेंगे। सबसे पहले सीरीज में चल रहा है।
तो जैसे कि आपने देखा बिल्कुल सही तरीके से चल रहा है, कोई इशू नहीं होगा। और बेरिंग ये टूटा था तो ये बेरिंग हमने चेंज कर लिया। आपने ये वीडियो में कोई जानकारी मिला तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए क्या जानकारी मिला और वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू।